वेलकम टू YBL। आज मूड फुल साउथ का है बॉस, इसलिए बना रहे हैं गोभी और मटर की क्रिस्पी पकौड़ी। अयो, जो एक बार खाई चाय भी बोलेगी अरे रे रे रे। सबसे पहले बॉस मटर को छिलके से अलग कर लो। छिलका बोले बाय बाय। अब गोभी और मटर दोनों को पानी से अच्छे से धोकर साइड में रख लो। फुल फ्रेश फील। अब मटर को उबलते हुए पानी में सीधा ड्रॉप कर देने का और जल्दी जल्दी बॉईल होने का। और इधर गोभी को ग्रेटर पे डाल के कुचुर कुचुर कुचुर। हाथ भी बोले काम हो रहा है। अब एक बड़ा सा बाउल लो बॉस। चावल का आटा क्रिस्पीनेस के लिए, बेसन बाइंडिंग के लिए, ग्रेटेड गोभी स्टाइल के लिए, बॉइल्ड मटर स्वैग के लिए। बस अब मसाला का एंट्री शुरू। साबुत धनिया क्रश करके, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए, गरम मसाला पंच के लिए, हल्दी पाउडर, ग्रीन चिली पाउडर, आमचूर पाउडर, ब्लैक सॉल्ट, व्हाइट सॉल्ट। अब बारीक कटा हुआ अदरक फेंक के मारा, बारीक कटी हुई हरी मिर्च फेंक के मारा और लास्ट में हरा धनिया वो भी फेंक के मारा। साउथ इंडियन स्टाइल में इंग्रेडिएंट्स डालने का मजा ही अलग है बॉस। अब थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स करने का। फिर से कुचुर कुचुर। बस बॉस मिक्सचर बोले मैं रेडी हूँ ऑयल के लिए। गरम तेल लो और मिक्सचर को गोल गोल बना के ऐसे धीरे धीरे तेल में डालने का। सुन रहे हो ये आवाज? नहीं, ये क्रिस्पी प्रॉमिस है। गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करने का। जल्दी नहीं बॉस, पेशेंस इम्पोर्टेंट है। बस गोभी मटर पकौड़ी रेडी, मीठी चटनी के साथ और एक गरम चाय के कप के साथ। इससे बेटर पकौड़ी ना रोड पे मिलेगी ना होटल में मिलेगी, सिर्फ घर पे मिलेगी बॉस। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो और फॉलो करना मत भूलना बॉस। नेक्स्ट रेसिपी और भी डेंजरस आने वाली है। ओके बाय।